छेली चाष बर्तमान एक लाभदायक उद्योग रूप परिणत होती। आग धाड़ी चाषी मैंने बर्तमान छेली चाष करने को बहुत मन बड़े मार्केट में बर्तमान छेलीर अधिक लाभ मिलूया नुआ नुआ ब्रिड सब आसीगला। ता छड़ा छेली चाष चाषी भाई को उत्साहित करने सरकार रिहाती व्यवस्था रही। किंतु आमर असावधानता जो जपरी ओडिशा जलवायु छेलीर सठिक ब्रिड को चयन कर न खाद्य पानीय को परिचालना कर न और स्वास्थ्यगत समस्या को जब परिचालना ठीक न कर छेली मरीजार संभावना रही। ताफल चाषी भाई मैंने विफल होती नुआ नुआ खोलुवा छेली फार्म शीघ्र बंद हो जाऊँगी। अरविंद साहू कृषिविद कृषि संपदा कार्यक्रम को आपण स्वागत। तेज आसते जाना छेली फार्म अधिक लाभ पाइबापी तार सफलतार रहस्य कौन रही, ओडिशा माटीर जलवायु सुहाइबा परी छेलीर बेस्ट ब्रिड कौन रही, ता छड़ा अल्प खर्च में किपरि खाद्य को परिचालना करिपरिबा, किपरि स्वास्थ्य को परिचालना करिया ए विषय संपूर्ण तथ्य जानापी आम वीडियो को आरंभ शेष पर्यटन देखूँ। जदि आम चैनल कृषि संपदा को सब्सक्राइब करना तेज एवं सब्सक्राइब करनी, बेल आइकन को दबाई दिंतु। ताफल आम प्रस्तुत कर नुआ नुआ वीडियो प्रथम आप पाखे पहुँची पार। मु बर्तमान कटक जिलार टांगी ब्लॉक रे अच्छी। मो सहित अच्छा डॉक्टर देवजीत राउतराय जहाँकर छेली चाष उपरे गभीर अभिज्ञता रही एवं या उपरे गभीर गवेषणा कृषि संपदा कार्यक्रम को आपको स्वागत करुच्ची। नमस्कार। नमस्कार सर, अशेष अशेष धन्यवाद। एवं आपणकर कृषि संपदा कार्यक्रम अगणित दर्शक एवं व्यूअर्स मानू आम ओडिशा एग्रो फार्मिंग एंड लाइवस्टॉक ब्रीडिंग जहाँ को आम ओडिशा एग्रो जेनेटिक्स कहूँ तो तरफ मु डॉक्टर देवजीत राउतराय समस्त को स्वागत करुच्ची। धन्यवाद। आम ये देखु बहुत बढ़िया छेली फार्म होती। वास्तव में छेली चाष कले ये लाभदायक ना कष्टदायक? सर कौन सी काम सहजरे हुए नहीं। लाभ जी पाइबा चेष्टा करिवो ताकू आग प्रथम तो कष्ट करने को ही पड़ो, कारण बिना कष्ट कौन सी कार्य सिद्ध हुए नहीं। छेली चाष निश्चिंत लाभदायक, किंतु ताकू जदि आपण प्रॉपर वे रे करिवे ताहाले लाभदायक। आपण देखंतु मटन रेट प्रति वर्ष बढ़ी बढ़िका चलची, किंतु आपण चिकेन रो रेट देखिबे तळ ऊपर होउची, किंतु मटन रेट खसबार आप देखी नथिबे। तो निश्चिंत भाव यह लाभदायक। बर्तमान चाषी भाई विभिन्न नुआ नुआ ब्रिड सब आणुछंती छेली चाष अधिक लाभ पाइबापी। तेणु ओडिशा जलवायु से बेले से सुइटेबल हो न था ठीक भाव बंची पार न था तो मरी जाए। तेणु ओडिशा जो जलवायु रही से जलवायु वास्तव में क्यों ब्रिड हमको बेसी लाभ दे पारिबो बा बेस्ट ब्रिड हिसाब से हम कहि परिबा? चाषी माने दी प्रकार असुविधा पड़ुछन ब्रिड चयन रे। गोटे होची लोभ आउ सेकेंडटा हूँ गोटे प्रॉपर इनफॉरमेशन बा नॉलेज नथिबा जिनस हाथ दबा। ब्रीड समस्त मुंडे अच्छी बड़ छेली बहुत मांस एवं अधिका प्रॉफिट। एक्चुअली वास्तवता से नुहे, छेली बहुत सेंसिटिव जीव। तो विभिन्न राज्य रे विभिन्न भेराइटर बा विभिन्न ब्रीड्र छेली रुहंती कहीं क्लाइमेटिक कंडीशन, सेमानक फूड हैबिट एवं सेमानकर जागा अनुसार माने भौगोलिक स्थिति हिसाब रे सेमानकर रिक्वायरमेंट जो भली रही। कारण आम नेटिव ब्रीड है ब्लैक बेंगल, जहाँ को आमर गोटे छोट आकार मध्यम धरणर छेली जहाँ 20 ରୁ 25 किलो मैक्सिमम वेट आसे, बेले बेले कम आसे। बेस से आज पर डिपेंड करे चाषीर मैनेजमेंट उपरे। ब्लैक बेंगल गोटे बहुत भल ब्रीड। आम ओडिशा पाई ब्लैक बेंगल सुइटेबल आम क्लाइमेट आम नेटिव ब्रीड। ता सहित आउ 2-3टी ब्रीड अच्छा जहाँकि आम ओडिशार जलवायु डेभलप करुँच। गोटे तो है बोयर गोट, आफ्रिकान बोयर, साउथ आफ्रिकान बोयर एक्सट्रीम कंडीशन ने सबू क्लाइमेट पे सुइटेबल, बरफ रे रही परिबो एवं मरुभूमि रही परिबो। एनी क्लाइमेटिक कंडीशन को से निजे अडॉप्ट करिने। आउ गोटे है बर्बरी जोटा उत्तर प्रदेश रो ब्रीड, ता सहित गोटे जमुनापारी ब्रीड अच्छी। ये 3-4टी ब्रीड जोटा कि मोर निजर माने गवेषणा मु जति जानी एवं चाषी मान सहित भेटिबा पर जति जानी, ये 4टी ही ब्रीड जोटा कि ओडिशा क्लाइमेटिक कंडीशन सस्टेन करने सहित प्रॉपर वेट गेन एवं प्रॉपर्ली डेभलप होउछंती।
किंतु लोक मैंने भूल धारणा रोचंती जे बड़ छेली राजस्थानी छेली आनिबा कारण से ड्राई क्लाइमेट रो छेली से माने एठी सर्वाइव रेट बहुत कम एवं तांको कतुर जो पिला आसुछन आपण माने देखिबे डेंगा होउचंती किंतु सिलट भलिया पतळा होउचन एवं सरुआ सरुआ होउचन वेट गेन करू नाहंदी एवं तार चाहिदा भी आम मार्केट हिसाब रे रहुनी बिक्री कला बेले भी चाषी मानू बहुत समस्या फेस करे पड़ुची कान लंबा लोक टिके पसंद करूना लोक साधारणतः खोजुचंती छोट छेली छोट कान एवं आम ब्लैक बेंगल जो ब्रीड से ब्रीड को बेसी पसंद करूचन कारण ता मीटटा बहुत स्वादिष्ट ऑल ओवर वर्ल्ड रे जदी सबुठु टेस्टी मीट खोजा जाए ताहले सेटा होची ब्लैक बेंगल रो आ देखु जे फार्म रे आपनकर बोर छै सब अछंती ता छडा आउ कोन ब्रीड सब रखिचंती जा कि जलवायु पई ए ओडिसा जलवायु पई बहुत सुइटेबल एवं अधिका लाभ दे परिबो मु एक्चुअली प्रकृत रे मु गोटे ब्रीड ऊपर काम करे कारण मु आज ए ब्रीडर हिसाब रे काम करूची चासी मानन पाखु भलो भलो क्वालिटी रो बोदा एवं मेल फीमेल जोगै दउची मु गोटे ब्रीड ऊपर काम करछि बोयर ब्रीड आगु को ब्लैक बेंगल ऊपर किछि काम करिवार अछि जेहेतु हमर एटा ओडिसा रो नेटिव ब्रीड मो पाखरे केवल बोयर गोट रखिछि अदर ब्रीड ऊपर रखिनी बट ऑल ओवर ओडिसा बुले एवं सब जगह जोठी भी छेली चासी अछंती छेली अछंती समस्त के सब मिसे समस्त को फीडबैक निये जे कोउटा केमती डेवलप होउची केते जगह लंका छेली डेवलप होउची कि तारडा डिमेरिट्स अछि कि से सिंगल किडिंग तार छोटे गोटे छुआ हुए आम ब्लैक बेंगल गोटे मात्र ब्रीड जे कि सब बेल ट्विन्स छुआ आसे तार प्रोडक्शन रेशियो बहुत बढ़िया गोटे थरे दुईटी वर्ष केते केतोटी छुआ दे परियो गोटे ब्लैक बेंगल हो कि बोयर छेली हो वर्ष को केतोटी छेली से देखंदो सबु छेली हाराहारी जते ब्रीड अछनी प्रथम थर जो माने जन्म करंती हाराहारी 80% फीमेल सिंगल किडिंग दियंती कारण तांकर माने ठीक से डेवलप हेइ न थाए ओवरी सिस्टम ता ठीक से डेवलप हेइ न थाए सेकंड थर को हाराहारी ब्रीड अनुसार ब्लैक बेंगल डबल आसे किंतु जो कहले वर्ष को केते थर प्रकृत रे लोक माने गोटे भूल धारणा रे रुहंती गोटे छेली वर्ष को दिथर छुआ दी दुईटा लेखा छुआ चारिटा एटा गोटे बड़ भूल करंती किंतु सेटा एक्चुअली प्रति 7 मास रे थरे जदी गोटे मैच्योर्ड फीमेल आनी वर्षर फीमेल तो सी यदि प्रेग्नेंट होची तो 7 मास माने सॉरी 5 मास 5.5 मास भीतर से थरे छुआ दिए एवं 7 मास रे आउ थरे पुनर्बार गर्भधारण करे तो से हिसाब रे देखिले आपण 21-22 मास लागि जाए तीनटा किडिंग माने 3 थर पिला नवा पे गोटे फीमेल ठू तो हाराहारी 2 वर्ष रे 3 थर आपण छुआ नहीं परिबे ओडिसा जलवायु रे हमर बोयर छेली हे पारुची एवं ब्लैक बेंगल मथ हे पारुची किंतु वर्तमान छेली चाष को प्रोत्साहन करिया पई सरकार विभिन्न सब्सिडी व्यवस्था मथ करछंती किंतु देखा होची आमे विभिन्न नुआ नुआ फार्म सृष्टि होउची एवं किछ दिन पर से बंद हे जाउची एक्चुअली चाषी एते चाष छेली फार्म आरंभ करछंती कोन समस्या रहिची कोन भूल करंती जा फरे ए फार्म टा अधिक दिन चलै पार न थांती सर मुख्यतः गोटे कारण जोटा कि मु बेसिकली सब चाषी मानगुरु प्रथमे ज्ञान आहरण करंतु जहाँ को आपण नहीं कि गोटे बिजनेस प्लान करूचनी गोटे इन्वेस्टमेंट करूचनी बड़ इन्वेस्टमेंट करूचंती इन्वेस्टमेंट करिया पूर्वरु से जिनस विषय ठीक से जानतु ठीक से ट्रेनिंग नियंतु जो माने जानिचंती विभिन्न डिफरेंट फार्म बुलंतु जो माने ट्रेनिंग दउचंती डिफरेंट लोकेशन ने रहउचंती ट्रेनर माने तांकर ट्रेनिंग नियंतु तापरे छेली फार्मटा सब छोट रु बड़ करा जाए ये ब्रॉयलर फार्मिंग नुहे जे एकाथरे 2000-5000 आनी आपण पसेक मैनेज कर परिबे कारण एटा लॉन्ग टर्म प्लान आ लोक माने साधारणतः गोटा बड़ मिस्टेक करंती गोटे छेली वर्ष को 4टा छुआ दबो माने दिथर छुआ दब एवं 100टा छेली आनले 400 छुआ सब्सिडी चक्कर भी किसी चाषी पसंदी सब्सिडी लोभर एकाथरे गोटे पशि जाती जे कि हम 50% सब्सिडी पाइबू तो सब्सिडीटा सरकार तरफ गोटे साहाय्य प्रोत्साहन दवा चाषी की किंतु चाषी माने प्रथमे तो किसी करबा पूर्व से विषय ठीक से माने ट्रेंड हुअंतु से सबठू इंपोर्टेंट कथा हला खाद्य परिचालना किपरि लो कॉस्ट फूड मैनेजमेंट करा जाय परियो कोन खाद्य देले हम कम खर्च रे छेड़ भलो वृद्धि हे परिबो एवं हमको लाभ मिल परिबो प्रकृत कथा होची छेड़ी सबले सुखिला रे रहिबा को भल पाए प्रथम कथा जेहेतु सुखिला रे रहिया को भल पाए तार बेसी डेवलपमेंट सुखिला रे हुए तार अर्थ होची आमे जदी फूड रे ताकू एग्री वेस्टेज जहा जेमती भाउची मुग बिरी चना बोती आमर तो ओडिसा रे साधारण बहुत कम जगह रे चना हुए बट मुग बिरी बहुत मैक्सिमम जगह रे मिल जो बादाम बोती बहुत बढ़िया जिंस बहुत बढ़िया फूड माने आम ओडिसा पे छेलिंग पे जदी बादाम बोती आपन पाखे अवेलेबल होची तो सेटा गोटे सुपर फूड हे जिवो तो आपन छेलिंग लुक्स ही बदल जिवो ग्लेजिंग पूरा आसी जिवो बहुत बढ़िया आसे एवं ता सहित
ଆପଣ ଗ୍ରୀନ୍ ଫୋଡର ଯଦି କିଛି ଦେଇପାରୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଗ୍ରୀନ୍ ଫୋଡର ଦେବା ଦରକାର କିନ୍ତୁ ନଦେଲେ ଚଳିବ କିନ୍ତୁ ଯଦି ଆପଣ ଡ୍ରାଏ ଫୋଡରରେ ରଖୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଛେଳିଙ୍କର ଗ୍ରୋଥ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେବ। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା या बाद रे भी आपको किसी मात्रा दाना देवाक पड़ो जेहेतु आपण रखुच्च स्टल फीड्रे जदि स्टल फीड्रे रखुच्च ताहले मिनरल मिक्सचर कैल्शियम आपन लिवर टनिंग प्रति 2 मास थे 2-2.5 मास थे डिवार्मिंग करवा जो छोट छोट मेडिसिन आउ तांका किसी खाद्य रे प्रोटीन मिनरल्स कार्बोहाइड्रेट्स फैट जमती कि आपण बादाम रो पीड़िया आसूची मक्का आसूची आपण डिफरेंट चोकड़ दे पारे फाइबर पाइका तो डिफरेंट सब गोटा खाद्य मिश्रण करा दरकार गोटा समान अनुपात रे जोटा कि आपण छेली की प्रतिदिन पर हेड 200-250 ग्राम दाना देवा दरकार एवं संपूर्ण स्टल फीड्रे न रखी तांको सेमी स्टल फीड अर्थात गोटे टाइम आप घरे खाया देवे आ गोटे टाइम आप ग्रेजिंग रे नेबे जहाँ हेल्थ कंडीशन बहुत भल रही छेली मूवमेंट भी रहा दरकार छेली एक्सरसाइज हो पार बाहर किसी खाई पारे स्टल फीडिंग तेणु आउ गोटे बड़ समस्या देखा हेल्थ प्रॉब्लम विभिन्न समय विभिन्न प्रकार स्वास्थ्य समस्या रोचे जहाँफल विभिन्न छेली मरीजार संभावना रही तेणु आम हेल्थ मैनेजमेंट केमती को प्रोसेस करवा जहाँकि आमको अधिका फायदा मिल पार हेल्थ मैनेजमेंट तो प्रथम कथा आज्ञा मु फार्म रे मोर 3टा वैक्सीन की मेजर करे गोटा हूँ पीपीआर आउटा हूँ 80+ टीटी लास्टा हूँ एफएमडी एचएस आपड़ देले चलो नदेले भी चलो किंतु ये 3टा वैक्सीन की जदि आपण प्रॉपर टाइम रे दौरान ताहले आज्ञा आपण फार्म को रोग आसिया बंद हो प्रथम कथा रोग हेले ट्रिटमेंट करने भल रोग न होगापी मेडिसिन दवा तो वैक्सीन आ एटा सरकारी चिकित्सा जो सरकारी केंद्र सब रही आप पशु चिकित्सा केंद्र सेठार भी सरकार तरफ दि जाऊँगी यार लाभवान सब चाषी उठेवा दरकार बहुत जगह चाषी मैंने जापार रज टाइम हेले देखिए जहाँ पाखे 50टा छेली थी देसी छेली ता पाखे 10टा कि 12टा कहीं ना रोग हम वर्षा दिन मरीजे कहीं से वैक्सीनेशन करूना से भयटा मन भर रोचे आईपाई गोटे प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोग्राम नवा दरकार वैक्सीन शेड्यूल जाना दरकार कौ मसरे कौ वैक्सीनटा दवा दरकार ये आम कौन करूँ गोटे दिनिखिया ट्रेनिंग भी रखुचु जो मैंने जो चाषी मैंने आसुचंदी गोटे दिन आम समय दौचु फ्री ऑफ कॉस्ट से रखुचु फ्री ऑफ कॉस्ट रोचु जदि चाषी भाई चाहिए आप गोटे मासिव ट्रेनिंग दे पारे कि अर्थात 2 to 3 days ट्रेनिंग प्रोग्राम अरेंजमेंट करें कि जहाँफल ओडिशार छेली चाषी जो मैंने छेली चाष कर नुआ नुआ फार्म कर टेक्नोलोजी विषय जानीपारे प्रकृत कथा हूँ बहुत चाषी डिमांड रोचे आप गोटे प्रोफेशनली 2-3 दिनिया ट्रेनिंग प्रोग्राम करूँ ए वर्ष आम जून मास लास्ट को रखुचु लास्ट सप्ताह को रखुचु जोटा आम डेट आपन को कही 21 और 22 तारीख 2 दिन रखुचु 2 दिनिया ट्रेनिंग जो थे कि जून 21 और 22 2 दिन ट्रेनिंग प्रोग्राम सैटरडे संडे कारण सब चाकरिया लोक भी जब चाहिए भी जॉइन करेंगे कारण मुझे देखी बहुत जगह मत सर्विस अच्छा से फोन कर कि आम गोटे कौन ट्रेनिंग रो व्यवस्था करूँ तो समस्त को आखि आगे रखी सैटरडे संडे गोटे प्लान करूँ आउ रहा कथा ट्रेनिंग प्रोग्राम को आमे मु निजे रहिबा सहित आमर निमकर सीड्स रो डॉक्टर मल्हारी सर सी भी आसुचंती महाराष्ट्र रु तांको सहित आउट 2 जण तांकर 3 जणिया टीम गोटे अच्छी जो ट्रेनिंग टीम समस्त सब डॉक्टर माने आसुचंती माने प्रोफेशनली प्रोफेशनल माननकु नै के ट्रेनिंगटा आमे करूछु जोटा चासी भाई सब स्वल्प मूल्य रे ए ट्रेनिंगटा नै परिबे जोटा कि आमे टांगी रो आख पाखे ही करिवु जोटा कि समस्त कम्युनिकेशन पे सुविधा हबो तेणु जदि चाषी भाई आपको कंटाक्ट करने चाहती कि जो ट्रेनिंग प्रोग्राम भाग ना चाहती फीस रखा रहा व्यवस्था कर कंटाक्ट नंबर दिंतु चाषी भाई आपको कंटाक्ट करेंगे ट्रेनिंग प्रोग्राम भाग नहीं जो चाषी भाई मैंने ट्रेनिंग नवाक चाहूँगी जून 21 और 22 तारीख रे तो से माने मो डायरेक्ट मो नंबर रे कॉल करें 943979 99668 आउ गोटे नंबर 6371 660-525 ये 2टी नंबर अच्छी आपड़ जिते चाहिए मत कॉल करें एवं आपणकर निजर स्लॉट बुकिंग करें तेणु चाषी भाई मैंने जो ट्रेनिंग रे भाग ना चाहते निजर फार्म रो अधिक लाभ पाइबा चाहते ट्रेनिंग रे भाग ना निहाती आवश्यक रही तेणु आप ट्रेनिंग रे भाग नियंतु जोगाजोग करंतु एवं आप छेली फार्म को अधिक सुंदर करंतु एवं अधिक लाभ पातु कृषि संपदा तरफ आपको अनेक अनेक धन्यवाद आपन को एवं आपनकर अनेक व्यूअर्स मानन को
नमस्कार। आम वीडियो आपको किपरि लागला कमेंट बॉक्स में लिखंतु जदि आम वीडियो आपको भल लगी थाए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु। धन्यवाद। जय किसान।